इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे हवाई जहाज का पर्यायवाची या समानार्थी शब्द क्या क्या होता है। वीडियो को एंड तक देखिएगा और इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। हवाई जहाज का पर्यायवाची या समानार्थी शब्द होता है नभयान, पुष्पक विमान, वायुयान। इस सभी को हम कहते हैं हवाई जहाज का पर्यायवाची या समानार्थी शब्द। कमेंट सेक्शन में आपको बताना है आसमान का विलोम शब्द क्या होता है। आई होप आप बता दोगे और चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।